Service Regional Center. Along with his, Sir has received various national prestigious awards such as Swaratna, Shikshak Maharishi, and so on. Sir is constantly engaged in providing education and placements to the member of the deprived section of the society and has initiated vocational skill certification program for prisoners, which is first of its kind in our country. Sir has addressed 725 conferences, workshops, and seminars. Sir has also been a part of 575 awareness creating meets and had published 34 papers in international journals and has also published 3 books. Sir is also co-author and co-editor of various books. He is also PhD adjudicator and reviewer of research papers of various international journals. Sir is also recipient of membership of various prestigious institutions and committees. Once again, we all welcome you, sir, on behalf of UGC HRDC Center, Nagpur, and thank you, Preeti ma'am. Over to you, sir. Thank you very much for a nice introduction. I thank the Nagpur University HRDC Center inviting me to be part of this activity. So, good afternoon, friends. Let me share some of my ideas on codes of conduct, professional ethics, professional relationship, and network. So, let us have a develop a professional network through this lecture. So, let me start. So we all know Sarvepalli Radhakrishna, the best teacher whom we know and whose birthday we celebrate the Teacher's Day also. He said the purpose of education is not limited to imparting information or training of skills. It has to give the educated a proper sense of values. And my entire presentation will depend and focus on this aspect of how we can give sense of values to our students. And let us see. Many times we think, sir, there are, because today morning only we had a webinar from Delhi, because recently we got the National Education Policy 2020, and the Government of India has given a responsibility to IGNU to create awareness program to all the college and university faculty members online mode. So that we will be starting shortly. And there it is said we have 15,01,000 teachers in higher education all across the country. So we think, sir, there are 15 lakh teachers, what I can do for that? Question only, this is the slide I want to mention. Every job is a self-portrait of the person who does it. There may be 10 history lecturers in your college or 10 commerce lecturers, 10 chemistry lecturers, but each teacher is recognized for their own specialties. That is what. Every job is a self-portrait of the person who does it. Autograph your work with excellence. So whatever you feel, stick to it and show it so that people will recognize. And also, how to get it? Pleasure in the job puts perfection in the work. If you enjoy what you do, then automatically the quality will be seen. So whatever we do, we should enjoy. So that is important point. And there are several UGC publications like Inculcation of Human Values and Professional Ethics in Higher Education Institutions. Mulya Prava, it is available on the UGC website. And also Good Academic Research Practices, it is also available on the UGC website. You can see it. So my presentation, I will go in these headings like teachers past and present. We know that the teacher's role is changing. What we had in our ancient system and now.
And again, it has changed during Corona period. So we will discuss then present scenario, some ethical issues of the Indian education, changing role of teachers, because we are discussing professional ethics, whether teachers are professionals or not. That also we will discuss. And then professional ethics for teachers, code of research ethics, and professional network and relationship. And these issues we will discuss. So let me start. Teachers past and present. In our Indian system, in ancient times, there is a shloka everyone knows. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo, Maheshwaraha, Gurur Sakshat Parabrahma, Tasmai Sri Gurave Namaha. Guru, teacher, is equated to Trimurti, the three top gods of Hindu system, Brahma, Vishnu, Maheshwara. And also, he is the real Brahma in front of the people. So, teacher is given respect of a god, the ultimate respect. And in the Education Commission, we know there are several education commissions. Recently, we had the National Education Policy has come in 2020. In the first independent India Education Commission, headed by Dr. Radhakrishnan, he said, if society is not to disintegrate, aggregate of individual specialists, we should endow the youth with a central code of values. Transmit to them a cultural heritage. It alone can serve as a cohesive force in a society which is getting splintered by one's specialization. Specializations means, like a chemistry person will think chemistry is special, or a physics person will think, a history person will think, or a doctor will think doctor is the best profession, like this. The superiority feeling can be based on any criteria, maybe caste, creed, religion, financial condition, geographical region, or whatever it is. So to avoid this, we should endow the youth with a central code of values and transmit to them a cultural heritage. And it is done through the education system. So we all know about Abdul Kalam. He rose from a small village in Tamil Nadu. From there, he rose to all the highest positions in the country. So in his Wings of Fire book, you might have studied, he mentions his teachers who inspired him for lifelong, who guided him. And he gave about Father Sekera. Father Sekera, if you are not there, there is no Abdul Kalam. If you are not there, there is no nuclear scientist. If you are not there, there is no Bharat Ratna. If you are not there, there is no President of India. So this shows how the children can be influenced by the teachers. This is an example. And this is one, nowadays we have WhatsApp Guru. So I do get WhatsApp messages. So I store them into a separate group where I use them during my presentations. On the left hand side, you can see the Mahout, he is helping the elephant to climb. Of course, he is nothing, but not that the push will take it up, but the faith that there is someone to support makes huge difference in going up in life too. So your students also will feel that, yes, I have my teacher who is helping or supporting. Then they will automatically move up. And also, another basic principle for any teacher should be, you should be the reason that someone believes in the goodness of people. Everywhere we see negative quotations, negative incidents coming up, whereas we should be the reason that there are good people in the society. So now some press clippings, like even with all Sarva Shiksha Abhiyan and all these things, education for all, there are still 14 lakh kids out of school in India, and also literacy increasing percentage, but at the same time, illiteracy is also increasing. Because as a higher education teacher, we are getting input from the school education. So we should know the
overall situation of education. So that's why I present to you some of the press clippings. Most of my presentation will be through visuals only. And left side is a case like open classroom in Afghanistan where bombings happening. So they children, when teacher come, they take the chair and a board. They sit there. Once the teacher goes, they will take away all the things. And the right side, situation in a Telangana state where no teacher. So they allotted the chair on the teacher's day. They missed the teacher. And we said during COVID also, we are using mostly the online classes. These are the situations. We have many mobile phones, but only 6% graduates are there. And three wide variations, starting difference, that in Delhi University, cutoff is beyond 100% for some colleges admissions, whereas 120 colleges have only 10 students, less than 10 students in Maharashtra. Even MBA and engineering seats are going vacant nowadays, and IIT's students are dropping out, whereas in ITIs, it's a vocational course, there is more rush for admissions. There are some people who are eager to study. On the left side, you can see he is 81-year-old man, fails to pass class 10 exam for 46th time. He is in Rajasthan. And he is attempting his 10th class exam for 46 times, and he is now at 81 years. On the right side, we have people who are 75 plus, but they are IGNOU students at Nagpur. They want to study. So what I mean to say is there are people, education is not limited to a particular age group. That we have to understand. People are there. You know, some ethical issues about the present education system, you can see. You can see the grace marks in one of the Punjab for class 10. They gave 27 grace marks for 500 marks total. And whereas in Haryana, girls are not sent out of the villages for fear of sexual harassment. And it is everywhere, even around us also. Many children, they don't go beyond the school, whatever is available in the village. If it is available up to fifth, then they will study up to fifth only. After that, padhai band, kaam mein chalu. If it is up to 7th, if it is up to 10th, then only they study. We see in our own experience many times, in Gadchiroli also, the tribal youth, they study up to 12th in the ashram school nearby, and they discontinue further studies because they don't want to leave their home environment. So these are the news you might have read in the newspapers. Bihar topper fails retest held, and 12th toppers don't know what subject they studied. So this is, and there is no limit for this cheating or unethical behavior of even IPS officer writing for improvement for his civil, in his civils. He attempted a high-tech cheating, and even some state government, they said they cannot control copying at the school level. And when the exams are conducted under strict vigilance, like under CCTV cameras, in Bihar till last year it was 75%, this year it was 44% only. Similar thing happened in Telangana also. And some want to somehow or other pass the exam. There are people who want to excel in everything. Students, a Nagpur student committed suicide over failure, and this is not a regional or local phenomenon, it is an international phenomenon. A Chinese student got 99% only, so he tried to commit suicide. And though this shows there are sensitive people, there are some people who want to get through, and there are some people, irrespective of their age, they want to study further. And there are parental pressures also. So nowadays, the parents decide what course the son or daughter has to study.
Because my neighbor is studying this, so my son or daughter also should study the same. And there are children's expectations also. During Corona, we have seen several children taking extreme step that they do not have a mobile phone or internet. And coming to plagiarism is a universal phenomenon. Student is a student. Even in IITs, student try for plagiarism. But as a teacher, we have to put them into right track and we have to try to sensitize them. And teacher booked for forgery, it is also in news. And sometime back, you might have seen a Delhi minister's fake degree, so he resigned. And thousands of CMJU degrees to be invalid, you also know it. And this is a fake university VC, he runs a pandabba. He is a churan seller. And day before yesterday, the Supreme Court has said that education is an industry run by big business houses. He says, then the commercial values also come into it. The thing is, the academic performance is good. Nowadays, every student gets 70% or 80%, but employment they are not getting. That is a big problem. So we have to think of, we have to guide the student. There are some gruesome situations. For around 368 pune posts in Uttar Pradesh, there are 23 lakh candidates. And similarly, for a porter job in Mumbai, there are 5 MPhils and 984 graduates, even though they may want only 8th pass or so. Similarly, 992 PhDs among 19 lakh who took Tamil Nadu clerk level job exam. So the employment is becoming a big problem. So let us see some of the students' feedback on unprofessional behavior of teachers. This is based on a feedback study done in USA. What are the unprofessional behaviors? It is poor teaching and learning not occurring. The teacher keeps on teaching only. And poor communication with students. In a face-to-face situation, you have to keep active all the students. And the teacher is uncaring. Sometimes student may be having a problem. Teacher has to care about the student. For example, if there is a physically challenged student, teacher has to give care. If there is a girl student, if teacher shows concern or affection to the girl student, the others will know and they need not have any separate lecture for gender sensitization or compassionate behavior towards the physically challenged students. And the teacher gives no explanation, he simply reads the whatever is written. And sometimes teachers are overly emotional also in the classroom. And off-task behaviors, poor classroom management, the students will make noise, but the teacher turns to notice board, blackboard, and writes the whatever he wants. Many teachers, I observed during my college days also, they teach to the blackboard. They don't see even once to the student. So poor teaching indicators, what are they? It is notes on board is not in order. Whatever they write, students cannot read. Of course, nowadays with PowerPoint presentation, the things are more clear. And no instruction, no help with learning. Even if a student asks a question, there is no helping. They say, you don't understand anything, sit quiet. Or not keeping student attention to learning. Sometimes when I remember when I was doing my intermediate, we were called 12. Our mathematics teacher used to take both Telugu and English medium around 200 students in a single classroom. And he used to observe. He used to say that last bench, green color shirt, pay attention. So that is what keeping student attention to learning. All this needs multitasking. A teacher should be not only expert in his subject, but they should be expert in multitasking.
having Excuse me, sir. huh? Sir, we will go with mixed language, Hindi and English, please. Okay. So, students, answer sheets students को ही देते हैं grading करने के लिए. इनका grading उनका, उनका grading दूसरे का, वैसे. And discouraging learning, कोई प्रश्न पूछते हैं तो उनको भी मना कर देते हैं. जैसे हम सभी जानते हैं श्रीनिवास रामानुजन का, जो भी मैथमेटिक्स टीचर है उनको मालूम है. वो बोलते हैं कि टीचर वाज टेलिंग एनीथिंग डिवाइडेड बाय जीरो और जीरो डिवाइडेड बाय एनीथिंग इज जीरो. देन इन्होंने पूछा, सर जीरो डिवाइडेड बाय जीरो क्या होता है? उन्होंने ये बोला कि तुमको समझ में नहीं आता है, ऐसे वो प्रश्न नहीं पूछना, ये तो पागल है. देर आर मेनी स्टूडेंट्स, वो भी टीचर के साथ जाते हैं, वो भी हंसते हैं, तो दी स्टूडेंट विल बी ऑटोमेटिकली डीमोटिवेटेड. तो ये डिस्करेजिंग लर्निंग है, प्रश्न पूछना है, एनकरेज करना है. एंड रीडिंग वर्ड फॉर वर्ड, जो बुक में लिखा है वही पढ़ना है, या टेक्स्ट बुक छोड़ के बाकी सभी. जब हम एम एस सी कर रहे थे, हमारा एक प्रोफेसर होता था, ही इज टू टेल यू रीड द टेक्स्ट बुक, आई विल टेल यू इन बिटवीन द लाइन्स. वो क्या बता रहे हमें पता नहीं चलता था. तो असाइनमेंट, असाइनिंग वर्क स्टूडेंट्स डोंट नो आर ओनली असाइनिंग क्वेश्चंस फ्रॉम द बुक, दोनों गलत है. यदि आप टेक्स्ट बुक से ही क्वेश्चंस देगा, वो वही से उतार के आंसर लिखेगा, या जो टेक्स्ट बुक में नहीं है वो दे देगा, तो वो कहाँ से करेगा? वी हैव टू गाइड देम, है ना. ये दोनों हमको करना चाहिए, ठीक है. और स्टोरीज बताना है, और पूरा क्लासरूम में डेस्क पे पास में बैठना है. तो ये सभी चीज रेगुलर क्लासरूम में, दीज आर इंडिकेटेड एज पूर टीचिंग इंडिकेटर्स, ठीक. और अभी टीचर का रोल चेंज हो रहा है, कैसा चेंज हो रहा है देखते हैं. कभी चेंज पेनफुल नहीं होता है, जो हम इसके लिए हम रेसिस्टेंस देते हैं वो पेनफुल रहते हैं. हम सोचते हैं कि ये नहीं करना है. अभी जो स्टूडेंट्स हैं, 2 साल ऑनलाइन एग्जाम लिखा है, अभी उनको बोलेंगे हम ऑफलाइन एग्जाम करो, कितना वो रेसिस्टेंस हो रहे वो हम जानते हैं. तो रेसिस्टेंस जो चेंज के लिए होते हैं वही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है. और एजुकेशन एंड टीचर क्या है, एजुकेशन क्या है, ये हमारा जनरेशन टुगेदर जो नॉलेज एक्वायर हुआ है, वैल्यूज एक्वायर हुआ है, उसी को अगले जनरेशन को ट्रांसमिट करना है, उसी का एक एजुकेशन का मेन पर्पस है पुराना जमाने से, ठीक है. पुराना जमाने में तो वो सिर्फ जैसा लाइफ जीना है, यदि वो जंगल में रहते हैं, जंगल में आग से कैसा बचना है, यदि कोई वाइल्ड एनिमल आते हैं तो कैसा बचना है, खाना कैसा बनाना है, वो सभी लाइफस्टाइल में हो जाते थे, इसलिए वो डेली लाइफ में ही नॉलेज मिलता था उनको. धीरे धीरे नॉलेज बढ़ गया है, रिसर्च बढ़ गया है. जब नॉलेज बढ़ गया तो उसको हर दिन माँ बाप ही उनको देना वो मुश्किल हो रहे हैं, इसलिए एक स्पेशलिस्ट आया है, उनका नाम है टीचर, गुरु आया है. इसलिए हम बोलते हैं कि हमारा संस्कृति में मदर इज दी फर्स्ट टीचर. फैमिली से ही वो बहुत सीखते हैं कल्चर. और ऊपर का कोटेशन देखिए, एजुकेशन इज नॉट नॉलेज अलोन बट आल्सो द कैपेसिटी टू यूटिलाइज इट. सिर्फ आप नॉलेज ही देते रहते हैं वो कैसे भी रख सकते हैं, कंप्यूटर में भी बहुत नॉलेज होते हैं, बट वो यूज करेगा क्या? नहीं. जो पढ़े लिखे आदमी है वही यूज करना है, उसी को हम डेवलप करना है. सिर्फ डिग्रीज एक्वायर करने में उससे कुछ फायदा नहीं. ये सभी करते हैं, इसलिए टीचिंग हैज बीन रिगार्डेड एज ए नोबल प्रोफेशन, ठीक है. टीचर को जैसे हमने बताया वो त्रिमूर्ति के रूप में दिया है, और टीचर इज रिगार्डेड एज एम्बडीमेंट ऑफ मॉरल एंड इथिकल वैल्यूज. तो टीचर को इसलिए आज भी गुरुजी को गांव में इतना वैल्यू होता है, जो भी गुरुजी बोला है वो फाइनल है. तो विजडम विथ नॉलेज, यही हमको ट्राई करना है. विजडम क्या होता है, जो नॉलेज आया उसको कैसा यूज करना है. फॉर एग्जाम्पल, एक बीकॉम स्टूडेंट है, एमकॉम स्टूडेंट है, वो बैंक में डिमांड ड्राफ्ट के बारे में पढ़ लिया है,
बैंक ऐसा काम करते हैं, वो सभी पढ़ लिया है, बट वो बैंक जाके डिमांड ड्राफ्ट ले नहीं पाते, क्यों? बिकॉज ही डोंट नो हाउ टू अप्लाई। इसलिए ये विजडम बहुत जरूरी है। प्लेटो एम्फसाइज्ड दैट नो अमाउंट ऑफ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन वुड मेक ऑर्डिनरी मैन इनटू एडुकेटेड मैन अनलेस समथिंग इज अवेकेंड इन हिम। उनके अंदर वो जागरूक होना है कि हम ये नॉलेज को कैसा यूज करना है। इट टेक्स समथिंग मोर देन इंटेलिजेंस टू एक्ट इंटेलिजेंटली। यही विजडम है। यदि आपके पास बहुत सारी नॉलेज है, यदि एक कंप्यूटर है मेरे पास बट इसको यूज करना नहीं आते है, तो क्या फायदा है? तो इसी के लिए हम विजडम की जरूरत है। और एक बाब टालबर का एक कोटेशन है, आई लाइक इट वेरी मच, टीचिंग किड्स टू काउंट इज फाइन बट टीचिंग देम व्हाट काउंट्स इज बेस्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 वो सीखना सिखाना अच्छा है, बट उनको जिंदगी में किसको प्रायोरिटी देना है? फर्स्ट प्रायोरिटी देना है, सेकंड प्रायोरिटी देना है, जिंदगी में किसको वैल्यू देना है, ये बताना बहुत जरूरी हो जाता है। तो मेन टास्क ऑफ टीचर इज टू ब्रिंग आउट द इनर पोटेंशियल ऑफ देयर स्टूडेंट्स एंड चिजलिंग देयर मेंटल फैकल्टीज। जैसा अब्दुल कलाम जी को, वो इतने छोटे गांव में रहते थे, फिर भी उनको टीचर से उनको बताया तुम मद्रास जाओ, इधर एडमिशन ले लो, उधर जाओ, वही गाइड किया है, वही लेके गया है, एडमिशन कराया। जैसा वो करेंगे तो एक टीचर का मेन रोल यही होता है। फॉर एग्जाम्पल आप सोच सकते हैं, मैं तो हिस्ट्री पढ़ाता हूँ और वो स्टूडेंट को बास्केटबॉल इंटरेस्ट, में क्या करूँ, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, तो मेरा लेक्चर में यही, नेक्स्ट पार्ट में भी यही आ जाएगा प्रोफेशनल रिलेशनशिप में। आप तो जानते होगा कि कोई फिजिकल ट्रेनिंग टीचर्स, उनके पास आप भेज सकते हैं आपका सर्किल में, या उनका इंट्रोडक्शन दे सकते हैं, या आपका ही कॉलेज का पीटी टीचर को बता सकते हैं, इनको ये इंटरेस्ट है, इसमें देख लो क्या है, सही में इनको इंटरेस्ट है क्या, लाइक दैट। ओके, फॉर अचीविंग दिस टीचर इज सपोज टू बी एंडोर्ड विथ मल्टीप्लिसिटी ऑफ स्किल्स एंड वर्सेटिलिटी इन अडॉप्टिंग सूटेबल टेक्निक्स। तो ये यूज करना पड़ेगा। यदि फॉर एग्जाम्पल मैंने पीएचडी किया है अमेरिकन यूनिवर्सिटी से, मेरा पोस्टिंग हुआ है वर्धा में, मैं जाता हूँ एक छोटे गांव में, मैं वहां जाके हर बार मैं गाली देता रहता हूँ, मैं तो इतना बड़े इंस्टीट्यूशन में पीएचडी किया है, या तो कुछ भी नहीं है, क्या करना है, आपको क्या सिखाएगा, आप तो वेस्ट हैं, आप कुछ नहीं सीख पाएगा, ऐसा बोलने से कुछ फायदा नहीं है। सो ए टीचर शुड स्टडी द लोकल सिचुएशन एंड ही शुड मेथड्स ऑफ टीचिंग अकॉर्डिंग टू मेंटल मेकअप टेम्परमेंट एंड लर्निंग स्टाइल ऑफ द स्टूडेंट। ये ईच पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट को क्या मेंटल मेकअप भी देखना है, टेम्परमेंट देखना है, लर्निंग स्टाइल भी देखना है। कुछ लोग स्लो लर्नर्स होते हैं, उनके लिए अलग टीचिंग करना पड़ेगा। ठीक, और आज का सिचुएशन कैसा है? अभी तो हम ये हैं इम्पार्टिंग सिलेबस बाउंड नॉलेज, और सिलेबस में कितना है, कभी कभी टाइम नहीं है, तो सिर्फ इम्पॉर्टेंट सिलेबस ही कंप्लीट करना है या इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस देना है। स्टूडेंट्स भी पूछते हैं, सर मैडम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है? तो इट इज अ बुक बेस्ड टीचिंग ऑफ द प्रिस्क्राइब्ड करिकुलम बाय द टीचर्स। सिलेबस देखना है, पढ़ना है, उसके अलावा और कुछ नहीं। बट देयर आर एक्सेप्शनली गुड टीचर्स अमंग अस, बट द प्रॉब्लम कम्स फ्रॉम बैटरी ऑफ अनमोटिवेटेड एपाथेटिक टीचिंग फ्रेटर्निटी। Most of you are very good teachers. You are recognized by the students, parents. But कुछ टीचर्स सोचते कि हम क्या करना है, सिलेबस कंप्लीट करना है, ये सभी बोलने के लिए टाइम नहीं है, वर्किंग डेज बहुत कम है। तो अभी क्या करना है, हम क्या कर सकते हैं उनको इम्प्रूव करने के लिए? ये ऊपर का कोटेशन भी मुझे अच्छा लगता है, गुड टीचर्स आर क्लासरूम रिसर्चर्स। जैसे मैंने कहा था, यदि मैं सिटी में रहता हूँ तो उसी हिसाब से होना है, यदि मैं गांव में रहता हूँ एज ए टीचर, गांव वालों के लिए मैं स्टडी करना है उनके हिसाब से। यदि वो बोलते हैं लोकल फेस्टिवल है, आप उस दिन सीरियस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बोलने की अवॉइड करना है। जब स्टूडेंट्स फुल अटेंडेंस होते हैं, ज्यादा अटेंडेंस होते हैं, तब कवर करने में ठीक रहते हैं। सो आज के टाइम में क्या हो गया है,
टीचर्स को भी अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉई जैसा देखना शुरू हो गया है, बट टीचर्स आर नेशन बिल्डर्स, वो स्टूडेंट्स को, फ्यूचर स्टूडेंट्स को, फ्यूचर सिटीजन्स को बनाते हैं, इसलिए उनको एक ज्यादा रेस्पेक्ट मिलना चाहिए। आप लोगों में बहुत लोगों को वो रेस्पेक्ट मिल रहे, और भी ज्यादा पाने के लिए क्या करना है। और बहुत लोग सोचते हैं जब हम फेस टू फेस क्लास रखते हैं ये आरटीएमएनयू एचआरटी सेल में भी, तो वहां भी टीचर्स बोलते रहते हैं हाँ सर हमको रेस्पेक्ट मिलता है। कुछ लोग बोलते हैं कि सर कहाँ मिलता है, नहीं मिल रहे रेस्पेक्ट टीचर को। तो देर इज ए देर आर टीचर्स इट इज मिक्सड ग्रुप वेयर कुछ लोगों को लगता है कि हमको अच्छा रेस्पेक्ट मिल रहा है, कुछ लोगों को लगता है कि नहीं है हमको नहीं मिल रहा। तो हम देखेंगे कैसा इम्प्रूव करना है रेस्पेक्ट। रेस्पेक्ट डिमांड करने से नहीं होता है, वो हम पाना है रेस्पेक्ट। ठीक है, जैसे मैंने कहा था यदि रेस्पेक्ट पाने के लिए हमको चेंज करना पड़ता है तो ये प्रॉब्लम है चेंज करने की। सही में प्रॉब्लम क्या है, देयर इज नथिंग कॉल्ड प्रॉब्लम, इट इज जस्ट एब्सेंस ऑफ एन आइडिया टू फाइंड ए सॉल्यूशन। यदि हम सॉल्यूशन के लिए सोचते हैं ना, सिर्फ प्रॉब्लम ही सोचते रहते हैं तो वो प्रॉब्लम ही रह जाते हैं, सॉल्यूशन के लिए सोचते हैं तब प्रॉब्लम गायब हो जाती है। राइट साइड देखिए, योर प्रॉब्लम इज नॉट द प्रॉब्लम, योर रिएक्शन इज द प्रॉब्लम। यदि हम सोचते हैं ये तो प्रॉब्लम है प्रॉब्लम है प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ही रहते हैं, बट यदि हम उसके लिए सॉल्यूशन के लिए सोचेंगे तो वो प्रॉब्लम गायब हो जाती। और एक बेस्ट एग्जांपल है, जैसा आपको याद होगा बचपन में हम जब एसटी बस में बैठते हैं, यदि बीच बीच में रुक जाते थे उस समय, अभी भी रुक रहा होगा, वो रुक जाते हैं तो वो बोलते थे सभी मेल मेंबर्स उतर जाओ और पीछे जाके धक्का दे दो गाड़ी को, तब चलेगा। याद होगा आपको, जैसे अभी एक्सपीरियंस ये कहाँ होगा, पैसेंजर्स पुश स्टार्ट फ्रोजन प्लेन इन साइबेरिया, वहां एरोप्लेन भी ऐसे रुक गया है स्नोफॉल की वजह से, तो उन्होंने बोला कि सभी पैसेंजर्स को उतार के धक्का दे दो करके, वो धक्का दिया तो फ्लाइट भी चालू हो गई। मेरे कहने का मतलब है छोटे छोटे एफर्ट्स है और बाद में उसको ज्यादा रिजल्ट भी मिल सकता है। तो इसलिए मैं सोचता, कभी कभी हम सोचते अरे सर ये तो दुनिया ऐसी है, अनएथिकल है, एडुकेशन भी ऐसे ही है, हम कहाँ चेंज करेंगे बैठ के, है ना। तो मेरे कहना है छोटे ही एफर्ट आपसे ही चालू कर दीजिए तो वो इट में ब्रिंग ग्रेट रिजल्ट्स। लेट अस सी वेदर टीचर्स आर प्रोफेशनल्स आर नॉट। इन द प्रेजेंट प्रैक्टिस ऑफ हायर एजुकेशन टीचिंग एक जनरल बिहेवियर ये है कि यदि किसी को सब्जेक्ट में नॉलेज है वो बेस्ट टीचर बन जाएगा, ऐसा है क्या? फॉर एग्जाम्पल मेरे जैसे पीएचडी में केमिस्ट्री में किया है, मैं साइंटिस्ट भी बन सकता हूँ या टीचर भी बन सकता हूँ या इधर भी बैठ सकता हूँ, कहीं भी जा सकता हूँ, बट क्या ये सही है कि जो भी जिसको भी यूनिवर्सिटी फर्स्ट मिला है वो बेस्ट टीचर बन जाएगा? नॉट एग्जैक्टली, है ना। ऐसे एक्सपर्ट होने से बेस्ट टीचर होगा ये कोई गारंटी नहीं, बट स्टिल वी हैव एक्सलेंट कमिटेड टीचर्स अमंग अस इवन विदाउट प्री ट्रेनिंग। हम अपने आप में अपने जॉब से ज्वाइन करने के बाद हम टीचर बन जाते हैं। जैसे मैंने कहा था बेस्ट टीचर इज ए क्लासरूम रिसर्चर, जो सुनने वाला है उसके हिसाब से आप लर्नर सेंट्रिक एजुकेशन आप फॉलो करेगा तो आपको अपने आप में बेस्ट टीचर बन जाएगा, है ना। और ये क्वालिटीज कैसा इम्प्रूव करना है टीचर्स में ये अभी देखेंगे हम। अभी पहले हम देखेंगे कि प्रोफेशनल कौन होता है, है ना। व्हाट इज अ प्रोफेशन? प्रोफेशन इज द प्रैक्टिस ऑफ एन ऑक्यूपेशन दैट रिक्वायर्स मोर देन ऑर्डिनरी कॉम्प्लेक्स नॉलेज एक्वायर्ड बाय परसिस्टेंट एंड सिस्टमैटिक स्टडी एंड ऑथेंटिकेटेड बाय ए रिकॉग्नाइज्ड सर्टिफिकेट। ये बहुत जरूरी है। मोर देन नॉलेज जो है, आप बी ए हिस्ट्री पढ़ाने के लिए तो आप बी ए हिस्ट्री से ज्यादा नॉलेज होना चाहिए आपके पास, और दैट शुड बी एक्वायर्ड बाय persistent and systematic study। यदि आप बी ए फर्स्ट एम ए फर्स्ट ईयर में आपको इंडियन हिस्ट्री पढ़ाते हैं
सेकेंड ईयर में यूरोपियन हिस्ट्री पढ़ाते हैं, अलग अलग सब्जेक्ट, सिस्टमेटिक स्टडी, ठीक है, और कंटिन्यूस भी पढ़ना है, और इट शुड बी सर्टिफाइड बाय ए रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन। रिकॉग्नाइज डिग्री होना भी बहुत जरूरी है, जैसे हमने पहले देखा है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी के डिग्रीज है सभी डी रिकॉग्नाइज हो गया। तो व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स? स्पेशलाइज्ड नॉलेज एंड कॉम्पिटेंस एक्वायर्ड एंड सर्टिफाइड थ्रू एन एकेडमिक डिग्री, नीड फॉर अडॉप्टिंग ए लाइफ लॉन्ग लर्निंग। हम ऐसा नहीं है कि जिंदगी में एक बार पढ़ लिया तो आगे पूरा 20 साल, 25 साल, 30 साल सर्विस निकल जाएगा, ऐसा नहीं है। एक सोशल कमिटमेंट भी होना है प्रोफेशनल के लिए, और देर विल बी ए प्रोफेशनल कोड ऑफ एथिक्स। पर्सनल अकाउंटेबिलिटी एंड पब्लिक ऑब्लिगेशन आर मोर इम्पॉर्टेंट क्वालिटीज फॉर ए प्रोफेशनल। पर्सनल अकाउंटेबिलिटी, जो मैं आपको अभी लेक्चर दे रहा हूँ, इसमें एक मेरी पर्सनल अकाउंटेबिलिटी है, मुझे क्या बोलना है और क्या क्या बताना है, क्या क्या इंक्लूड करना है, ये मेरा अकाउंटेबिलिटी है। और पब्लिक ऑब्लिगेशन भी, जो मैं बोलता हूँ ये आपके लिए आगे आप स्प्रेड करेगा बाकी लोग में भी, सो इट विल बी ए पब्लिक ऑब्लिगेशन। जो भी काम हम करते हैं, आप यदि क्लासरूम में 40 बच्चों को बताते हैं, व्हेन माय डॉटर वाज इन KG 1, एक बार घर आया वो, घर में प्लास्टिक बैग्स उठाना चालू किया है, हमने पूछे क्या कर रहे हैं, उन्होंने बोला मेरे टीचर ने बोला है कि प्लास्टिक बैग्स यूज नहीं करना। यू अंडरस्टैंड द इम्पैक्ट ऑफ यू टीचिंग टू चिल्ड्रन। सो ये पब्लिक ऑब्लिगेशन भी है टीचर के ऊपर। एंड ये प्रोफेशनल डिफर्स फ्रॉम एनी ट्रेड और बिजनेस और जॉब विच टारगेट्स ओनली प्रॉफिट मेकिंग। और द रिलेशन बिटवीन डॉक्टर एंड पेशेंट, लॉयर एंड क्लाइंट, टीचर एंड स्टूडेंट इज मोर देन बिटवीन मर्चेंट एंड ए कस्टमर। यदि हम एक टूथपेस्ट खरीदते हैं वो अच्छा नहीं है, जाके हम झगड़ा करते हैं, ठीक, हम उनको ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, उनसे ज्यादा बात भी नहीं करेंगे, कंप्लीट बात नहीं करेंगे, हम जाते हैं पैसा देते हैं टूथपेस्ट या सोप लेके आते हैं, आ जाते हैं, वो खराब निकला है तो उनसे जाके झगड़ा करके रिप्लेस कर देते हैं। ये डॉक्टर और पेशेंट में ऐसे झगड़ा नहीं होते थे, लॉयर और क्लाइंट में ये नहीं होते, स्टूडेंट एंड टीचर में ये झगड़ा नहीं होता है। क्यों? बिकॉज द रिलेशन बिटवीन डॉक्टर एंड पेशेंट, लॉयर एंड क्लाइंट, स्टूडेंट एंड टीचर इज मोर देन ए कमर्शियल रिलेशन। तो ये हमको समझना पड़ेगा। एंड वॉट इज कोड ऑफ एथिक्स? इट इज फॉर्मुलेटिंग एंड एनफोर्सिंग ए कोड ऑफ एथिक्स इज वन कैरेक्टरिस्टिक फीचर फॉर प्रोफेशनल्स। कोड ऑफ एथिक्स इज ए लिस्ट ऑफ डूज एंड डोंट्स फॉर ऑल द मेंबर्स ऑफ दैट प्रोफेशन विद अ व्यू टू प्रोटेक्ट द क्लाइंट्स फ्रॉम एनी एक्सप्लॉयटेशन फ्रॉम द प्रोफेशनल। इसका मीनिंग क्या है? यदि पेशेंट जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर दुनिया भर की टेस्ट लिख लेते हैं, क्योंकि उनका ही साला का वो टेस्टिंग सेंटर है, तो वो रिकमेंड कर लेते हैं, ये अनएथिकल है, उनका जरूरत ही नहीं पड़ता है, फिर भी वो लिख लेते हैं। तो ऐसे इश्यूज को चेक करने के लिए, एक्सप्लॉइट नहीं होना है, इसलिए एक कोड ऑफ एथिक्स है, डूस एंड डोंट्स है मेंबर्स के लिए। कोड ऑफ बिहेवियर considered correct for a particular group is known as code of ethics. For example, lawyers के लिए एक particular behavior होते हैं, doctors के लिए एक behavior होते हैं, इसलिए code of ethics for doctors अलग होते हैं, code of ethics for lawyers अलग होते हैं, code of ethics for teachers अलग होते हैं, ठीक, every group के लिए अलग अलग होते हैं, so वो particular group वाला उसी को follow करते हैं, ठीक। So, in legal profession, for example, lawyer's duties include duty to provide advice completely. ये नहीं बोल सकते है कि लायर मैंने ये नहीं पढ़ा है, ठीक, और ये मेरा मालूम नहीं। Duty to consult the whole law. कल सुप्रीम कोर्ट ने क्या बताया वो भी देख के वो लायर आज आर्ग्यू करना है, और conduct himself or herself in a manner befitting his or her status as an officer of the court. The behavior कोर्ट के अंदर और बाहर भी एक अच्छे मैनर में होना चाहिए, एंड यू शुड फील प्रिविलेज मेंबर ऑफ दैट कम्युनिटी, ठीक। और ए प्रोफेशनल शुड हैव ए पर्सनल कमिटमेंट टू सर्विस बियॉन्ड द नॉर्मल 8 आवर्स ड्यूटी।
गवर्नमेंट एम्प्लॉई के लिए लिमिटेड आवर्स ड्यूटी होते हैं, प्रोफेशनल के लिए 8 घंटे के बाद भी। फॉर एग्जाम्पल आपका स्टूडेंट बाद में भी आपसे बात कर सकते हैं, बाद में भी आपको फोन कर सकते हैं। अभी कोविड टाइम में तो इट इज ऑलमोस्ट 7/24 हो गया हर टीचर का ड्यूटी। ठीक, कैन वी ट्रीट टीचर्स एज प्रोफेशनल्स? द टर्म प्रोफेशनल इज एन एडजेक्टिव एंड रेफर्स टू बिहेवियर। ठीक, एक पर्सनल कमिटमेंट है किसी भी प्रोफेशनल को, हाँ आई बिलोंग टू दिस प्रोफेशन, मैं इसी हिसाब से बिहेव करता हूँ, देन एनीवन कैन बी ए प्रोफेशनल। सो इफ टीचर्स नो व्हाट दे आर डूइंग, हम क्या कर रहे हैं तो मालूम होना है, समझना है, एंड आर प्राउड ऑफ व्हाट दे आर डूइंग, और एक गर्व की महसूस होना है कि हम फ्यूचर जनरेशन को बना रहे हैं, जो सोसाइटी को जरूरत है उनको बना रहे हैं। तो डेफिनेटली टीचर इज ऑल्सो ए प्रोफेशनल। एथिक्स क्या होता है? एथिक्स इज ए बैलेंस बिटवीन आई एंड वी। जैसे मैंने कहा था, यदि मैं वाइस चांसलर हूं फॉर एग्जाम्पल, या कहीं हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन हूं, तो यदि कोई ये ट्राई करते हैं, आजकल हम देखते रहते हैं मिनिस्टर्स को, वो अपने लोगों को वो भर लेते हैं हर जगह, है ना, तो देन सोसाइटी में भी एट लास्ट। यदि एक डॉक्टर है, अपना ही रिश्तेदार को मेडिकल शॉप खुलवाएगा फार्मेसी, और अपना ही रिश्तेदार को एक टेस्टिंग सेंटर खुलवाएगा, अपने ही रिश्तेदार के एक एक्सरे सेंटर स्कैनिंग सेंटर खुलवाएगा, तो हर पेशेंट को ये सभी में रिकमेंड करते रहते हैं, तो दैट इज वेयर वी नीड ए बैलेंस बिटवीन आई एंड वी। एंड एथिक्स इज ए मॉरल चॉइस। वहाँ दो तीन रास्ते होते हैं, आप किस रास्ते से जाना है ये आपके ही ऊपर है। इट इज ए मॉरल चॉइस एंड it is a true meaning of words good bad right wrong etc. it is a normative science of the conduct of human beings living in societies, or it is deals with the voluntary actions of sane and matured human beings. sane matlab jo pagal nahi hai, healthy mind mein hai, aur bachchon ke liye hum ethics values strictly implement nahi kar sakte, unko samjha sakte hain, hum sensitize kar sakte hain, unko bata sakte hain। तो ये एक वॉलंटरी एक्शन है। आपके सामने दो तीन चॉइसेस मिलेगा आप। फॉर एग्जाम्पल ऑनलाइन एग्जाम में भी सीरियसली पढ़ के लिखने वाला स्टूडेंट्स भी होगा, या जो ऑप्शन मिलता है कहीं से कॉपी पेस्ट करने के लिए वो भी करने वाला भी होता है, सही है ना, देयर आर 2-3 ऑप्शंस। तो एक मॉरल चॉइस है, वॉलंटरी एक्शन है आपके सामने। तो प्रोफेशनल एथिक्स फॉर टीचर्स ये क्या है, आप देख लीजिए, ये स्टूडेंट्स एग्जाम लिख रहे, हाउ इम्पॉर्टेंट आर एथिक्स इन टूडेज सोसाइटी, आप देख सकते हैं वो एग्जाम कैसे लिख रहे, एक एग्जाम लिख रहे बाकी उसी से कॉपी कर रहे, तो वो एग्जाम लिख रहे हाउ इम्पॉर्टेंट आर एथिक्स इन टूडेज सोसाइटी उसके ऊपर। तो बहुत बार हम देखते हैं कि लेटर एंड स्पिरिट में, सिर्फ लेटर में देखते हैं, स्पिरिट में मिस हो जाते हैं। ये कोड ऑफ एथिक्स है, ये सिर्फ नागपुर इंडिया का ही नहीं है, ये पूरा दुनिया का ही ये क्वेश्चन है, इसलिए न्यूयॉर्क स्टेट ऑफ एथिक्स है, ये एक बार पढ़ सकते हैं आप। इट सेज कोई भी एथिक्स कोड है, इसमें ये है, बिकॉज टीचर डील्स विद सेवरल पार्ट्स ऑफ द सोसाइटी। जैसे मैंने कहा था, ये जनरली फर्स्ट पार्ट है खुद को कैसा इम्प्रूव करना है, और दूसरा है स्टूडेंट्स को कैसा डील करना है, तीसरा अपने कोलिग्स के साथ कैसा बिहेव करना है, फोर्थ है अपने नॉन टीचिंग स्टाफ के साथ, कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कैसा बिहेव करना है, और सिक्स्थ पार्ट है पेरेंट्स के साथ और सोसाइटी के साथ क्या जिम्मेदारी है, ये सभी आते हैं इसमें। ये यूजीसी ने रिलीज किया कोड ऑफ प्रोफेशनल एथिक्स आर मेजर्स फॉर द मेंटेनेंस ऑफ स्टैंडर्ड्स इन हायर एजुकेशन। का कहना है कि ये फॉलो करेगा तो स्टैंडर्ड्स बढ़ेगा हायर एजुकेशन। ठीक, ये प्रोफेशनल एथिक्स कहाँ का है, साल में एक बार या 6 महीने में एक बार नहीं, ये तो हमारे डे टू डे एक्टिविटी, इसलिए ये कोटेशन है
सीक्रेट ऑफ योर फ्यूचर इज हिडन इन योर डेली रूटीन. यदि हम डेली एथिकल बिहेवियर दिखाते हैं वो हमारा फ्यूचर सेट होगा ऑटोमेटिकली. डूइंग व्हाट यू लाइक इज फ्रीडम, लाइकिंग व्हाट यू डू इज हैप्पीनेस. तो डूइंग व्हाट यू लाइक इज फ्रीडम मतलब यदि सिग्नल रेड पर भी रहेगा फिर भी हम जाना चाहते हैं वो हम सोचते हैं कि वो फ्रीडम नहीं है. डूइंग व्हाट यू लाइक इज फ्रीडम और लाइकिंग व्हाट यू डू इज हैप्पीनेस. जैसे मैंने फर्स्ट स्लाइड में भी बताया जो हम करते हैं इसको हैप्पी के साथ करेंगे तो आपको आउटपुट अलग दिखेगा. और जो फर्स्ट पॉइंट है टीचर्स एंड देयर रिस्पांसिबिलिटीज, इंडिविजुअल रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द टीचर. व्होएवर अडॉप्ट्स टीचिंग एज ए प्रोफेशन assumes the obligation to himself or herself in accordance with the ideal of the profession. Yeah. And a teacher is constantly under scrutiny of his students and the society. Aap college ke andar hi nahi hai, bahar bhi aapko recognition milega, respect milega, aapka student batayega, ye madam hamara teacher hai, ye sir hamara teacher hai, bahut acche padhate hain, to unko parents bhi aapko wish karega, aapko recognize karega. Hai na? So a teacher hai, अंदर कॉलेज का अंदर भी बाहर भी. जैसे मैंने कहा था फॉर ए प्रोफेशनल इट इज ए नॉट ए 8 आवर ड्यूटी, इट इज 24 आवर्स. सो द नेशनल आइडियल्स ऑफ एजुकेशन विच हैव ऑलरेडी बीन सेट फोर्थ एंड विच ही आर शी शुड सीक टू इंकल्केट अमंग स्टूडेंट्स मस्ट बी हिज आर हेयर ओन आइडियल्स. जो आप पढ़ाना चाहते हो वो आपको फॉलो भी करना चाहिए क्योंकि आप ही एक रोल मॉडल है स्टूडेंट के लिए. फॉर एग्जाम्पल आपका क्लास 10 बजे है, आप 10 बजे ठीक कॉलेज में जाके क्लासरूम में जाके पढ़ाई चालू कर दीजिए, आपको पंक्चुअलिटी के बारे में 1 घंटा लेक्चर देने की जरूरत नहीं पड़ता. और वो कंसिस्टेंटली हर दिन वही फॉलो करेगा आप, वो स्टूडेंट्स भी अपने आप में लाइन पे आ जाते हैं. वो भी जिंदगी में उनको हर कॉलेज में हर स्टडी में 2 तरह की करिकुलम होते हैं, एक रिटन करिकुलम है एक हिडन करिकुलम. हिडन करिकुलम क्या होता है, स्कूल में जनरली होता है प्रेयर होते हैं, सब बच्चे लाइन में खड़े होते हैं प्रेयर पढ़ते हैं और कॉलेज स्कूल जाते हैं वगैरह वगैरह, ये सभी हिडन करिकुलम है, अलग से बोलने की जरूरत नहीं है. ठीक. तो वैसे एक टीचर का बिहेवियर है जैसे मैंने कहा था, यदि इफ यू शो कंपैशनेट बिहेवियर टुवर्ड्स फिजिकली चैलेंज्ड स्टूडेंट है, गर्ल स्टूडेंट्स है, उनके ऊपर आप अच्छे से बिहेव करेगा तो यदि कोई फॉर एग्जाम्पल ब्लाइंड स्टूडेंट है आपका क्लास में, आप उनके ऊपर चिल्लाते रहते हैं क्यों आते हैं कॉलेज में वगैरह वगैरह, जो बाकी बच्चे भी को भी एक लो फीलिंग हो जाते हैं ऐसे स्टूडेंट्स के ऊपर. सो इसलिए टीचर शुड बी रोल मॉडल फॉर द स्टूडेंट. टीचर शुड बी काम patient and communicative by temperament and amiable in disposition and manage their private affairs in a manner consistent with the dignity of the profession. Hum to school mein hi college mein teacher hai bahar nahi hai ye bol nahi sakte. Theek. Aur express free and frank opinion by participation at professional meetings, seminars, conferences etc. towards cultivation of knowledge. यदि कुछ चीजों में आपको अच्छा नहीं लगता है आपको बोलना चाहिए उसी में मीटिंग्स में, ये बहुत जरूरी है. तो ये भी एक पॉइंट है ऊपर का कोटेशन, बेस्ट टीचर टीचर्स फ्रॉम द हार्ट नॉट फ्रॉम द बुक. सिलेबस ही पढ़ाना है बट वो हमारा स्पेशलिटी जोड़ के हमारी इंडिविजुअलिटी जोड़ के हम पढ़ाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है. तो हम एक एक्टिव मेंबरशिप भी रखना है करिकुलर को करिकुलर एक्टिविटीज सभी में. अभी ये पॉइंट है टीचर्स एंड स्टूडेंट्स, ए टीचर शुड रेस्पेक्ट द राइट एंड डिग्निटी ऑफ द स्टूडेंट्स इन एक्सप्रेसिंग हिज और हर ओपिनियंस. वी शुड रिकॉग्नाइज एंड वी शुड रिकॉग्नाइज द डिफरेंस इन एप्टीट्यूड एंड कैपेबिलिटीज अमंग स्टूडेंट्स एंड स्ट्राइव टू मीट देयर इंडिविजुअल नीड्स. बट क्लास में लिमिटेड टाइम हो जाते हैं, हर एक का डाउट क्लैरिफाई करते रहते हैं तो टाइम नहीं बचेगा, इसलिए आप बोल सकते हैं बाद में स्टाफ रूम में मिलो मुझे मैं एक्सप्लेन करती हूँ. ठीक है, लाइक दैट. या कोई क्लास में कोई इंटेलिजेंट स्टूडेंट है उनके साथ जोड़िए, वो बता सकते हैं. आप सोच लीजिए, यू शुड बी ए क्लासरूम रिसर्चर. आपका क्लासरूम में जो सूटेबल होता है वही आपको देना है. और
be affectionate to the students and not to behave in a vindictive manner, and pay attention to only the attainment of the student in the assessment of merit, not their backgrounds. Take or Philippines teacher code may be every teacher shall study and understand local customs and traditions in order to have sympathetic attitude, therefore refrain from disparaging the community. For example, हमने कहीं पढ़ा है गांवों में जब खेती का काम होता है तो क्लास में स्टूडेंट्स नहीं आते हैं ना, आप लोग जानते हैं बहुत। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारा अभी ऑनलाइन क्लासेस में हमारा कुछ गढ़चिरौली से इंटीरियर प्लेसेस का स्टूडेंट्स है, वो रात को 9:30 बजे फोन करते थे, बोलते थे सर ये सर हमको सिग्नल अभी मिलता है, तो क्या करें, हम तो जो उनके कंडीशन है उसी के हिसाब से हम करना है। टीचर्स एंड कोलीग्स ट्रीट अदर मेंबर्स ऑफ द प्रोफेशन इन द सेम मैनर एज दे देमसेल्व्स विश टू बी ट्रीटेड। ठीक है, हम अदर टीचर्स के लिए भी रेस्पेक्टफुली बात करना है, कभी कमी नहीं करना है, वी शुड उनके अलग अलग क्राइटेरिया देख के उनको डिस्टिंग्विश नहीं करना। टीचर्स एंड अथॉरिटीज कॉलेज मैनेजमेंट के साथ कैसा करना है, आजकल तो टीचर्स को बहुत सारी अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो गया, जैसे नैक टीम आ रही, NSS, NCC वगैरह वगैरह बहुत सारी एक्टिविटीज हैं, ये सभी भी हमको कोऑपरेट करना है, एग्जाम कंडक्ट करना है। आजकल बहुत सारे ऑटोनमस कॉलेजेस हो जाए तो बहुत सारी एक्टिविटीज बढ़ जाएगा, ये सभी है इसमें। और टीचर्स और नॉन टीचिंग स्टाफ उनके साथ भी हम अच्छे बिहेवियर मेंटेन करना है, स्पेशली जो लैब्स मेंटेन करते हैं साइंस टीचर्स उनको ज़्यादा मालूम है, नॉन टीचिंग स्टाफ दे आर मोर क्रूशियल इन कंडक्टिंग दी लैबोरेटरी सेशंस। आजकल ऑनलाइन लेक्चर देना है तो हमारे टेक्निकल सपोर्टिंग स्टाफ भी हमको मदद करना है, तभी हम कुछ क्लास कर सकते हैं। और टीचर्स एंड गार्डियंस टीचर्स को भी हम गार्डियंस के साथ, जनरल स्कूल्स में पेरेंट टीचर मीटिंग होता है, तो अभी ऐसा एक मेरा फ्रेंड है डॉक्टर, उनका बेटा डॉक्टर में एडमिशन लिया है, वो बोलते हैं कि ही गेट्स SMS मैसेज हाउ मेनी क्लासेस हिज सन अटेंडेड ऑन दैट डे। तो पेरेंट्स के साथ भी हमको रिलेशन मेंटेन करना है। टीचर्स एंड सोसाइटी एजुकेशन इज ए पब्लिक सर्विस, ये कोई प्राइवेट सर्विस नहीं, हम प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाए या पब्लिक गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाए, इट इज ए पब्लिक सर्विस, इसलिए हम पब्लिक के साथ भी हम इंफॉर्म करते रहना है हम क्या पढ़ा रहे क्या कर रहे हैं। एवरी टीचर शैल हेल्प द स्कूल कीप द पीपल इन द कम्युनिटी इन्फॉर्म्ड अबाउट द स्कूल्स वर्क एंड अकॉम्प्लिशमेंट्स एज वेल एज इट्स नीड्स एंड प्रॉब्लम्स, ये टीचर का भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी। अभी ये प्रिवेंशन ऑफ प्लेगरिज्म आप सभी जानते हैं, इसके बारे में भी रिसर्च तो एक कंपल्सरी एक्टिविटी हो गया टीचर्स का, रिसर्च में तीन स्टेप्स है, व्हाट व्हाई एंड हाउ, ये तीनों क्लैरिटी होना चाहिए हमको, हम क्या कर रहे हैं क्यों करना चाहते हैं और कैसा करना चाहते हैं, ये तीनों क्लैरिटी होगा तो आपका रिसर्च ठीक चलेगा। अलग अलग स्टेप्स है, रिसर्च प्रॉब्लम क्वेश्चन डिजाइन एंड कलेक्शन डाटा एनालिसिस एंड रिसर्च डिसमिनेशन। तो कोड ऑफ रिसर्च एथिक्स है, इसमें स्टूडेंट फैकल्टी और नॉन टीचिंग स्टाफ सभी इंक्लूडेड है, एसेज असाइनमेंट्स टर्म पेपर्स प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स कोर्स वर्क एटसेट्रा ये सभी इसी में आ जाते हैं, और ये सभी इसमें लिखा है, ऑथर कौन है वगैरह वगैरह ये सभी अवेलेबल है। प्लेगरिज्म क्या होता है, सेल्फ प्लेगरिज्म भी होता है, तो आपका ही पहले रिपोर्ट से पेपर से फिर कॉपी पेस्ट कर देते हैं नेक्स्ट पेपर में, ये नहीं होता है, इट इज नॉट अलाउड। ठीक है, और इट विल एक्सक्लूड आंसर स्क्रिप्ट सबमिटेड इन रेस्पॉन्स टू ए क्वेश्चन पेपर सेट बाय हाई रेट के, आंसर पेपर्स का प्लेगरिज्म अप्लीकेबल नहीं है, वहां तो आप 0 मार्क्स दे सकते हैं, भी आपको लगता है ये कॉपी है मास कॉपिंग हुआ तो आप सभी को फेल करके इन्फॉर्म कर सकते हैं, है ना, ये ध्यान रखना। और देयर आर डिफरेंट पैनल्स, एकेडमिक मिसकंडक्ट पैनल, प्लेगरिज्म डिसिप्लिनरी अथॉरिटी वगैरह, अप टू 10% एक्सक्लूडेड है। लेवल 1 है सिमिलैरिटीज अबाउट 10 to 40, लेवल 2 है 40 to 60, लेवल 3 है 60 अबव, एनहांस्ड पेनल्टी है दिया है उसी में अलग अलग स्टेजेस, ये सभी आपको वेबसाइट में मिलेगा, आप देख सकते। अभी कुछ कोटेशन है, रॉन्ग इज रॉन्ग इवन इफ एवरीवन इज डूइंग इट,
राइट इज राइट इवन इफ नो वन इज डूइंग इट। जैसे मैंने कहा था, यदि ट्रैफिक सिग्नल में रेड सिग्नल है, हम देखते हैं कभी कोई जल्दबाजी में आगे बढ़ जाते हैं रेड सिग्नल में भी, ठीक, एक गया तो बाकी लोग भी उनको पीछे जाते रहते, वो सोचते हैं वो गया तो हम भी जाएंगे। वही मैं कहना है, रॉन्ग इज रॉन्ग इवन इफ एवरीवन इज डूइंग इट। बट एक चीज आप ऑब्जर्व करिए, यदि रेड सिग्नल में आप खड़े होगा तो आपके पीछे लोग भी खड़े होते हैं, इवन दो वो हॉर्न दबाते हैं, बट दे विल आल्सो वेट। सो ये एक एग्जांपल है। कभी कभी कॉपी करना इजी रहते हैं, बट वी शुड अवॉइड इट, डू व्हाट इज राइट नॉट व्हाट इज इजी। जैसे मैंने कहा था ऑनलाइन एग्जाम में, और कोई बैठेगा सामने, बोलते रहते हैं आप, लिखते रहते हैं आंसर्स, वो इजी है बट इट इज नॉट राइट। सो इसलिए राइट जो है वही करना चाहिए। और आज का वर्किंग एनवायरनमेंट ऐसा है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी मिल गया तो हर चीज, पहले तो हम लाइब्रेरी से बुक्स उठा के लाते थे, अभी तो हर चीज ऑनलाइन है, मोबाइल पे ही मिल जाती। और राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है, कंज्यूमर फोरम्स हैं, ये सभी हमारा एनवायरनमेंट को बदल दिया है। लाइक पहले क्लासरूम वाज लाइक ए ब्लैक बॉक्स ऑफ ए फ्लाइट, किसी को पता नहीं आप क्लासरूम में क्या पढ़ा रहे, है ना, आप अच्छे चीज भी बोल सकते हैं या कुछ चीज भी बोल सकते हैं एज पर योर बिलीफ सिस्टम, ठीक है। बट आज का जमाना है, ओपन क्लासरूम हो गया है, और अभी रिसेंटली स्टूडेंट्स वीडियोस भी लेते हैं, आजकल तो ऑनलाइन क्लास ही हो गया तो वीडियो लेने की जरूरत नहीं है, और एक लेक्चर हो रहा है ऑनलाइन में, वो टीचर ने किसी स्टूडेंट ने वीडियो भेजा है, विकिपीडिया का कॉपी पेस्ट कर लिया पूरा लेसन, और वो उस तरफ बैठ के ही पूरा पढ़ रहे जो कॉपी पेस्ट वाला, एक बार भी वो पीछे नहीं देखा है स्टूडेंट के पास, वो रेगुलर क्लासरूम में स्टूडेंट पीछे खड़े होके वीडियो ले रहे, टीचर वो भी नहीं देखा है, और वो पूरा वीडियो लेक्चर हो गया है, और पूरा विकिपीडिया से कॉपी पेस्टेड है स्लाइड्स पूरा 45 मिनट। तो मेरे कहना है, तो हमारा वर्किंग एनवायरनमेंट भी बदल गया है, तो पहले जैसा टीचर इज ऑलवेज राइट वो कॉन्सेप्ट गया है, इसलिए उसको फिर लाने के लिए हम ये एथिकल बिहेवियर अपनाना पड़ेगा। अभी कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे, प्रोफेशनल नेटवर्क एंड रिलेशनशिप, ठीक। प्रोफेशनल नेटवर्क की क्या जरूरत है, सर मैं तो बहुत बड़ा टीचर हूँ, अच्छा टीचर हूँ, और मुझे स्टूडेंट्स सोसाइटी सभी बोलते हैं, और मैं बेस्ट टीचर अवार्ड भी मिल गया मुझे, मैं कंप्लीट हूँ, क्यों मुझे प्रोफेशनल नेटवर्क मेंटेन करना है, रिलेशनशिप मेंटेन करना है, मैं कॉलेज जाता हूँ पढ़ाता हूँ फिर घर चले जाता हूँ। बट हमारा प्रोफेशन में, किसी भी प्रोफेशन में नो वन इज कंप्लीट। अभी रिसेंटली एक एकेडमिक लीडरशिप कॉन्फ्रेंस हुआ था नागपुर में, VNIT में, उसमें एक सीनियर वाइस चांसलर है, वो बोल रहे हैं जो वेस्टर्न थिंकिंग है, यूरोपियन थिंकिंग है, एक्सपर्ट शुड बी कंप्लीट इन ऑल रेस्पेक्ट्स, लीडर शुड बी कंप्लीट इन ऑल रेस्पेक्ट्स। यदि आप प्रिंसिपल हो या VC होगा तो आप कंप्लीट होना है, ये वेस्टर्न थिंकिंग है, बट इंडियन थिंकिंग ऐसा नहीं है। वो बोलते हैं कि यू शुड नॉट बी कंप्लीट, क्यों, क्योंकि जब आप कंप्लीट नहीं है तब आप टीम डेवलप करेगा, सही है ना, जब आपको कुछ चीज में कमी दिखता है तो आप और किसी को बुलाएगा, तुम करो, एक टीम डेवलप होगा, क्योंकि जो भी इंस्टीट्यूशन में है एक टीम वर्क है, इंडिविजुअल वर्क नहीं है, ठीक। इसलिए जैसे ये एग्जाम्पल मैंने दिया, ये भी एक व्हाट्सएप मैसेज है, रेजर ब्लेड शार्प है बट ये ट्री को कट नहीं कर पाएगी, ठीक, एक्स बहुत स्ट्रांग है बट ये चोजे पेंसिल को शार्प नहीं कर पाएगी। तो एवरीवन इज इम्पॉर्टेंट अकॉर्डिंग टू हिज आर हेयर ओन यूनिक पर्पस। जैसे अभी ये सिस्टम चल रहे हैं, यदि इंटरनेट बंद हो जाते हैं, मैं तो मेरे किसी स्टाफ को ही बुलाता हूँ, ये क्या हो गया देख लो, क्योंकि वो एक्सपर्ट है उसी में, ठीक, ऐसा, दैट्स व्हाई नो वन इज कंप्लीट। इसलिए हमको एक प्रोफेशनल नेटवर्क और एक रिलेशनशिप मेंटेन करना जरूरी होता है। नेटवर्किंग क्या होता है, एक दूसरे को मदद करना, ठीक। कभी कभी सोचते हैं अरे बड़े लोग क्यों हेल्प करेगा,
बट उनको एटीट्यूड से, ये लेफ्ट साइड वाला देख लीजिए, स्ट्रांगेस्ट पीपल मेक टाइम टू हेल्प अदर्स इवन इफ दे आर स्ट्रगलिंग विद देयर ओन प्रॉब्लम्स. स्ट्रांगेस्ट पीपल ये नहीं, आप देखा होगा कभी कोई भिखारी है, बेगर है, एक और किसी को देखते हैं यदि वो भीख मांग रहे हैं तो इनके जो पास है, इनके पास जो भी है चावल रोटी उसी में एक दो उनको भी दे देते हैं, है ना. ये एटीट्यूड डेवलप करना है, मैं स्ट्रांग हूँ, मुझे किसी को जरूरत नहीं है, ऐसा सोचना नहीं. और जो स्ट्रांग पीपल है वो भी आपको मदद करेगा इफ दे फाइंड टाइम, वो उनके एटीट्यूड से बनता है. एंड यू विल नेवर हैव टाइम अंटिल यू मेक इट ए प्रायोरिटी. कभी कभी लोग बोलते हैं सर हमारे पास तो टाइम नहीं है, हम तो बहुत बिजी हैं, बट ये ऐसा है वो हम टाइम निकालना पड़ता है. प्रायोरिटी देगा तो बिल गेट्स को भी 24 घंटे ही मिलता है, जो भिखारी को भी 24 घंटे ही मिलता है. हम प्रायोरिटी किसको देते हैं उसी हिसाब से हम टाइम प्लान करना है. नेटवर्किंग इज ए डिलिबरेट एक्टिविटी टू बिल्ड reinforce maintain relationships of trust with other people to further your profession. So it is a deliberate activity. कोई अपने आप में आके आपसे मिलेगा नहीं, आपको जाके मिलना है. And professional networking is a networking focused on professional goals. Professional goal होता है, यदि आप हिस्ट्री टीचर है सिर्फ हिस्ट्री वालों से ही नहीं है, जैसे मैंने कहा था आपका क्लास में किसी स्टूडेंट है उनका हिस्ट्री अच्छा नहीं है, वो स्पोर्ट्स में अच्छा है, आपको पीटी टीचर से भी रिलेशन मेंटेन करना है. ठीक, यदि वो अच्छा पेंटर है, पेंटिंग में वो दिखाते हैं, तो आपको कोई पेंटर को, पेंटिंग टीचर है या एक्सपर्ट को देख के उनके साथ उनको जोड़ना है. तो एक प्रोफेशनल नेटवर्किंग ये जरूरी है, ये हमारे गोल के ऊपर होता है हम क्या सोचते हैं. ठीक, पर्पस ऑफ प्रोफेशनल नेटवर्किंग इज टू अचीव प्रोफेशनल गोल्स. आपको सिर्फ हिस्ट्री या कॉमर्स पढ़ाना नहीं है, आपको स्टूडेंट्स को ओवरऑल ग्रोथ देखना है. यदि किसी स्टूडेंट आके आपसे पूछते हैं सर स्कॉलरशिप के बारे में पूछते हैं, तो आप आपका ऑफिस में या कोई सोशल वेलफेयर ऑफिसर को आप कनेक्ट कर सकते हैं, पूछ के बता सकते हैं स्टूडेंट. तो हमारा प्रोफेशनल गोल है सिर्फ एक सब्जेक्ट पढ़ाना नहीं, हमारा गोल रहेगा ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द स्टूडेंट्स. बिल्डिंग ए नेटवर्क इज नॉट ए वन टाइम एक्टिविटी, इट इज पार्ट ऑफ योर वर्क लाइफ and you have to invest your time. Sorry. So, एक बार हेलो बोल दिया, ये व्हाट्सएप ग्रुप में गुड मॉर्निंग मैसेज डाला, that itself is not complete. It's a continuous activity. It should be a part of your work life. And you have to invest time. That is more important. जैसे मैंने कहा था, आप सोच लीजिए तब इन्वेस्ट कर दीजिए टाइम. हाउ टू डेवलप, बिल्ड, डेवलप एंड मेंटेन प्रोफेशनल नेटवर्क टू बी प्रेजेंट एट इवेंट्स एंड अदर फंक्शंस. जैसे कॉन्फ्रेंसेस होते हैं उसमें जाकर मीटिंग अटेंड कर लीजिए, एकेडमिक इवेंट्स होते हैं, ऑफिस मीटिंग्स होते हैं, अवॉइड मत करना, अटेंड कर लीजिए. एंड बी एक्टिव बाई कम्युनिकेटिंग विद पीपल. जाके एक कॉर्नर में बैठना नहीं है, बाकी लोग से भी बात करते रहना है, हेलो बोलना है और इंटरेक्ट करना है, उनके बारे में जानना है और आपका बारे में बताना है, तब वो भी आपसे बात कर सकते हैं. कभी यदि वो पेंटर हैं, उनके पास कोई स्टूडेंट को हिस्ट्री में इंटरेस्ट है, वो आपके पास कॉन्टेक्ट करेगा, सर ये लड़का हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं, कौन सी कॉलेज में एडमिशन कराना है, कहाँ अच्छा रहेगा, ये बाहर भेजना है तो कहाँ भेज सकते हैं, लाइक दैट. सो share your knowledge and contacts with others, stay relevant, learn new things, stay up to date with new developments in your profession. जो भी आपका subject है उसी में update होते रहिए, वो जरूरी हो जाते हैं. Master small talks. कभी कभी हम सोचते हैं अरे दो मिनट में क्या बात करेंगे, एक आधा घंटा तो बात करना है, इसलिए लिखते हैं कि कोई आधा घंटा time नहीं देगा, because everyone is busy. Sir, at least they think that they are busy. हम क्या मना करेंगे उसको, इसलिए छोटे छोटे बातों में हम उनको शेयर करना है. कम्युनिकेट विथ पीपल, मेक पीपल कंफर्टेबल. वो आते हैं तो और कौन सी ड्रेस पहना है, क्या है, आपका हेयर भी ठीक से नहीं किया है, वगैरह वगैरह हम बोलेंगे, वो कभी आएगा नहीं आपके पास.
स्टूडेंट के साथ भी आप ऐसे बातें करेगा तो वो फिर आपके पास आएगा नहीं, तो इसलिए वी शुड मेक पीपल कंफर्टेबल। ठीक, बी एक्टिव ऑन सोशल नेटवर्किंग साइट्स लाइक ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप एटसेट्रा। ऑल रिलेशनशिप्स वर्क इन बोथ डायरेक्शन, सो यू कांट जस्ट एक्सपेक्ट टू रीप बेनिफिट्स, यू हैव टू रीच आउट टू अदर्स व्हेन दे नीड हेल्प। तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि वो बाकी सभी लोग मुझे हेल्प करेगा, ऐसा नहीं, हम भी कभी कभी जरूरत पड़े हेल्प कर सकते। कल ही किसी ने फोन किया था, वो भी नागपुर HRDC सेंटर में मेरे को लेक्चर देते थे, उनका कोई परिचित है, वो इग्नू में कुछ कोर्स कर रहे हैं, उनका कुछ प्रॉब्लम है, वो मुझे बताया डिटेल्स में, दिल्ली बात किया और उनको क्लैरिफाई कर दिया। ऐसा नहीं कि हर वक्त कोई दूसरे ही मुझे हेल्प करेगा, हम जितना कर सकते हैं उतना तो हम करना चाहिए। ठीक, ये नेटवर्किंग का है, प्रोफेशनल नेटवर्किंग का। रीच आउट टू राइट पीपल, कीप इन टच विथ योर कॉन्टैक्ट्स, बिल्ड योर प्रोफेशनल नेटवर्क, अटेंड प्रोफेशनल नेटवर्किंग इवेंट्स, डू फेवर्स फॉर योर कॉन्टैक्ट्स। फेवर्स मीन्स नॉट अनएथिकल फेवर्स, व्हाट एवर यू कैन डू, मेनी टाइम्स यू कैन डू दैट। ओके, एंड हाउ टू डेवलप रिलेशनशिप्स, success of any personal professional endeavor mostly depends on relationships, how we maintain relationship. A team success also depends on strong relationship and bond among its members. यदि आप chemistry lab में पढ़ा रहे, आपको staff के साथ झगड़ा है, वो हर वक्त बोलते रहते सर गैस नहीं है, electricity नहीं है, पानी नहीं आ रहे, वगैरह वगैरह, तो हमें एक relationship maintain करना चाहिए। ठीक, productive relationships are developed through networking. इट इज सेड योर नेटवर्क इज योर नेटवर्क, आप कितना रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं उसी से। कभी कभी सोचते हैं रिलेशनशिप के लिए अनएथिकल एटीट्यूड डेवलप करना है, इसका जरूरी नहीं है। ठीक, और कैसे डेवलप कर सकते हैं, बी क्लियर इन योर गोल्स फॉर नेटवर्किंग, नो वेयर टू डू नेटवर्किंग, टेक द फर्स्ट स्टेप बाय रीचिंग आउट, आप ही पहले जाके बात कर लीजिए। To develop a relationship, one should manage time. Time maintain करना पड़ेगा. Both parties should be benefited. उनको भी फायदा होने और वो भी लगना चाहिए कि हाँ ये सर से बात करने में मुझे भी फायदा होगा. तो वो develop करने के लिए होगा. Develop the habit of introducing people and make efforts to connect others. आप और one to one ही नहीं है, multi connections कर दीजिए. यदि कोई पूछते हैं आप बोल सकते हैं हाँ फलाना पेंटिंग टीचर है, मैं जानता हूँ, उनका ये नंबर है, आप बात कर लो, वगैरह वगैरह। तो ये सभी आपको टिप्स है। री इंट्रोड्यूस, रिमाइंड, चेक इन, हमने एक साल पहले बात किया है और फिर अभी बात करने से नहीं, री इंट्रोड्यूस करते रहिए। रिमेन विजिबल और इम्प्रूव योर प्रोडक्ट्स एंड क्वालिटी एंड नेटवर्क इन ऑल डायरेक्शन, एक ही डायरेक्शन में नहीं है। आस्क हेल्प फॉर इन नेटवर्किंग एंड से थैंक्स एंड कंग्रेचुलेशन, किसी को प्रमोशन हुआ कंग्रेचुलेट करो, कोई हेल्प किया थैंक्स बोलिए। डॉक्यूमेंट द नेटवर्किंग एफर्ट्स, मेक नेटवर्किंग ए हैबिट, देन वी विल डू इट। वी शुड डेवलप मेच्योरिटी टू अंडरस्टैंड स्मॉल थिंग्स। मेच्योरिटी क्या है? मेच्योरिटी इज नॉट वेन यू स्टार्ट स्पीकिंग बिग थिंग्स, बड़े बड़े चीजों के बारे में, रशिया यूक्रेन का वार क्यों हो रहा है, उसके पीछे क्या है, वो बोलना अच्छा है, but it is actually when we start understanding small things, then only that shows our maturity. छोटे छोटे चीजों में हम maturity दिखाना, मतलब उसको understand करना है। Words are free, it's how you use them that may cost you. हर शब्द free है, but जैसा आप use करते हैं, कभी कभी कुछ चीजों में बहुत भारी नुकसान हो जाती है, तो ये हमको ध्यान रखना है। अभी मैं कुछ examples देना चाहता हूँ आपको, जो नेटवर्किंग है जो हमने डेवलप किया है, ट्राई किया है। जैसा ओपन यूनिवर्सिटी है, हम तो यंगेज बच्चों के साथ साथ इग्नो में हमारे पास 18 साल से 80 साल तक का एज का स्टूडेंट्स होते हैं, और स्टूडेंट सिर्फ सिटी का नहीं है, गांव गांव के भी, वो वहां रह के भी पढ़ाई कर सकते हैं। ये बोलने के लिए हम जाते रहते हैं आउटरीच प्रोग्राम से। ये लेफ्ट साइड मीटिंग है, नांदली विलेज है, कोरची तालुका में, जो गढ़चिरौली में, उधर हमारा एक स्टूडेंट है, उनसे आप बात करके एक गांव में मीटिंग रखा है। और ये राइट साइड है, ये मेलघाट ट्राइबल्स के लिए हमने मीटिंग रखा है देश पांडे जी के साथ, बट अनफॉर्चुनेटली वो अभी अभी नहीं रहा है। और ये गढ़चिरौली में एक गाँव है, उसी में हम जा गया
और उनके गांव में उनके घर में बैठ के इन लोगों के एडमिशन कराए, जो मैंने बताया 12वीं पास ट्राइबल बच्चे हैं, पढ़ाई छोड़ दिया, खेती कर रहे गांव में। हमने जाके बोला आप खेती भी कर सकते हैं, पढ़ाई भी कर सकते हैं, तो ये लोग बहुत खुशी से एडमिशन लिया। ये राइट साइड है, ये मंगोडा गाँव है यवतमाल में, उधर पंचायत प्रेसिडेंट के साथ लगभग 100 ट्राइबल लोग हैं, वो सभी एडमिशन लिया अलग अलग कोर्सेज में। हम फीमेल सेक्स वर्कर्स के साथ भी काम करते हैं, टीचर्स डे मनाते हैं, वुमेन्स डे मनाते हैं, उधर जाके उनको बताते रहते हैं अवेयरनेस प्रोग्राम, एडुकेशन क्या है, तुम कहीं भी रहो पढ़ाई यदि इंटरेस्ट है तो एडमिशन लेके पढ़ाई कर सकते हैं। हमको खुशी होते है कि वहां से भी फीमेल सेक्स वर्कर से भी 7 लोग ने एडमिशन लिया, बट बीच में उनके ट्रबल आए तो वो बंद हो गया। हमने एक रेडक्रॉस हॉस्पिटल के साथ कोलाबरेशन में एक एडुकेशन गाइडेंस पॉइंट भी चालू किया वहाँ रेडक्रॉस हॉस्पिटल में, जिसमें ये फीमेल सेक्स वर्कर्स आते रहते हैं अपनी काउंसलिंग के लिए, मेडिसिन के लिए वगैरह। ट्रांसजेंडर्स के लिए भी हम कोशिश करते हैं, क्योंकि ओपन यूनिवर्सिटी इज वन फैसिलिटी जो जही भी रहे कैसे भी रहे वो अपनी पढ़ाई यदि इंटरेस्ट होगा कंटिन्यू कर सकते हैं। इसी पॉइंट को लेकर हम जाते रहते हैं, यदि मैं वेट करता रहता हूँ वो लोग मेरे पास आएगा सुनेगा नहीं सुनेगा, इसलिए हम खुद चले जाते हैं और अलग अलग जगह जो नक्सलाइट एरिया है वहाँ भी हम चले जाते हैं। फीमेल सेक्स वर्कर्स जो गंगा जमुना एरिया के पास रेड क्रॉस हॉस्पिटल है उसमें भी जाते हैं, ये ट्रांसजेंडर्स के साथ जो आनंद जी है उनके इसमें भी जाते हैं, बात करते रहते हैं। प्रिजनर्स के साथ भी हम काम करते हैं, लेफ्ट साइड वाला नागपुर प्रिजन है, राइट साइड वाला अमरावती प्रिजन है, उसमें भी स्टूडेंट्स हैं। रिसेंटली हमने वुमेन प्रिजनर्स के लिए भी कोर्सेस मीटिंग रखा है, हमने उनको भी हमने बताया आप यहाँ रह के भी पढ़ाई कर सकते हैं। एक लेडी ने बोला सर मैं नहीं पढ़ सकती हूँ, मैंने पूछा क्यों, मेरे तो 55 साल हो गया है अभी क्या पढ़ू, मैं बूढ़ी हो गया। मैंने उनको बोला है हमारे पास 80 साल का भी स्टूडेंट है, इसलिए आप यंग है हमारी तरफ से तो आप पढ़ लो, तो बहुत खुशी से बोला है हाँ सर हम एडमिशन लेंगे। तो एक काउंसलिंग है दैट मेक्स चेंजेस इनटू द लाइफ ऑफ द पीपल, ये हमने रेडियो भी यूज करते हैं प्रिजनर्स के लिए, वो हमारा ज्ञानवाणी स्टूडियो है वहाँ बैठ के टीचर पढ़ाते रहते हैं। ये स्टूडेंट प्रिजनर्स हैं जेल के अंदर बैठ के, वो मटेरियल सामने रख के और रेडियो सुनते रहते हैं, और उनको कुछ क्वेश्चन होगा तो वो कागज में लिख के टीचर को देते हैं। गुरुजी रहते हैं जेल में, वो बाहर आके फोन से फोन करते हैं ज्ञानवाणी स्टूडियो में, और वो टीचर वो क्वेश्चन सुन के आंसर भी देते हैं। जो जेल के अंदर बैठा है स्टूडेंट्स वो क्वेश्चन भी सुनते हैं और आंसर भी सुनते हैं। कुछ लोग ग्रेजुएशन भी हो गया है, उनको हमने बुलाया बाहर कन्वोकेशन में और वो आके भी सर्टिफिकेट्स लिया है। ये माफसू का वाइस चांसलर रहा उस समय का मिश्रा जी, वो हमारा गेस्ट रहा। तो हम जाते हैं देवाजी तोहफा के पास भी, उनके साथ भी मीटिंग्स रखते हैं। और ये एक रिसेंट सुप्रीम कोर्ट जजमेंट है, उसमें ये बोला है कि ओनली डिफरेंस बिटवीन द सेंट एंड द सिनर इज दैट एवरी सेंट हैज ए पास्ट एंड एवरी सिनर हैज ए फ्यूचर, वेदर इट इज वट एवर मे बी देयर लाइफ they have a future, we try to educate them to for a better future. ये विकास महात्मे जी हैं, अभी ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है माननीय फडणवीस मैडम, कमल सिंह, ये 5 लड़की हैं, एक एयरला गांव है, वो 10वीं पास होके खेती में काम कर रहे थे डेली लेबरर। जब हमने एक कोर्स चालू किया होम बेस्ड हेल्थ केयर, वो कोर्स किया है सेंट जोसेफ हॉस्पिटल है, उसी हॉस्पिटल में इन 5 बच्चों की बच्ची को नौकरी दिया है, तो हमने सोचा है कि दिस इज द रियल वुमेन एम्पावरमेंट, इसलिए हम ये महात्मा सर कमल सिंह मैडम और फडणवीस मैडम को रिक्वेस्ट किया है हम सभी लोग उधर जाके वही ये बच्ची को इलस्ट्रेट किया हमने, क्योंकि दिस इज द ट्रू स्पिरिट ऑफ इंटरनेशनल वुमेन्स डे। हम जेल में एग्जाम्स में भी हम स्टूडेंट्स को बताते हैं आपको पढ़ने के मौका देते हैं, पास होने की नहीं देते हैं, क्योंकि जो पढ़ेगा वही पास होगा। ठीक, दीज आर दी एथिकल वैल्यूज वी हैव टू इंबाइब इनटू देम। एक बार हमारा जेल कोऑर्डिनेटर आया, उन्होंने बोला सर मैं शर्मिंदा हूँ। मैंने पूछा क्यों, सर 25 लोग बैठा है एग्जाम में, सिर्फ 12 लोग पास हुआ है। मैंने बोला था यू शुड फील प्राउड, क्योंकि यदि 25 को 25 पास हो जाते हैं क्या सोचते हैं लोग,
यदि बाहर पास होते हैं वो बोलते हैं कॉलेज बहुत अच्छा पढ़ाया, बच्चे बहुत मेहनत किया है, पास हो गए। यदि जेल के अंदर सभी 100% पास होते क्या सोचते हैं, सभी डाकू लोग हैं, कॉपी करके पास हो गया होगा। ठीक, बिकॉज वी हैव आवर ओन बायस अगेंस्ट सर्टेन पीपल, ये हमको छोड़ना है। ठीक, दैट इज व्हाट आई सेड, एक्शंस नीड टू बी इम्प्लीमेंटेड इन लेटर एंड स्पिरिट, सिर्फ बोलने से नहीं, स्पिरिट में भी हम इम्प्लीमेंट करना है। आई बिलीव इन मदर टेरेसा कोटेशन, इट इज नॉट हाउ मच यू डू बट हाउ मच लव यू पुट इन द डूइंग दैट मेक्स ए डिफरेंस। इसलिए हम ये ध्यान रखना है। और सेंट फ्रांसिस ऑफ असीसी ने कहा, स्टार्ट बाय डूइंग व्हाट इज नेसेसरी देन व्हाट इज पॉसिबल एंड सडनली यू आर डूइंग द इम्पॉसिबल। तो थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग टू मी एंड हियर आई स्टॉप, नाउ सेशन इज ओपन फॉर योर क्वेश्चंस। जैसे मैंने कहा था, जब तक क्वेश्चनिंग नहीं होते हैं, अदरवाइज जो मैं पहले स्लाइड्स में मैंने बताया, ब्लैक बोर्ड की तरफ देख के पढ़ाई है, बोर्ड को पढ़ाना है, तो आई एक्सपेक्ट एटलीस्ट सम क्वेश्चंस फ्रॉम यू। थैंक यू। थैंक यू सो मच सर। फ्रेंड्स, कुछ पूछना होगा तो पूछ सकते हैं। और यस, जी इफ यू विश टू गिव एनी फीडबैक। दस मिनट टाइम है हमारे लिए, है ना? यस यस। हेलो सर, आई पहले आपका नाम और कहाँ से बोल रहे बता के पूछ लीजिए, बता एम दीजिए। सर डॉक्टर आई एम डॉक्टर विलास वानी फ्रॉम वर्धा, डॉक्टर अंबेडकर कॉलेज ऑफ सोशल वर्क वर्धा। सर व्हाट आई एम सेइंग अबाउट कोड ऑफ कंडक्ट, एनी प्रोफेशनल्स वी हैव टू अडॉप्ट और वी हैव टू इनकलकेट कोड ऑफ कंडक्ट इन हिज डेली लाइफ, बट टुडे वी आर इन आवर सोसाइटी, टुडे वी आर लुकिंग एट पीपल्स देयर मोरेलिटी, they doesn't behave with their morality or philosophy as per their religions or as a human being, how to behave other people with the people as a people. So this type of morality is not, we are not it is not looking in the society. So what is your opinion about it, philosophy and real practical behavior? Practical and practical behavior and philosophical behavior. I mean to say, बहुत सही पूछा आपने, मुझे समझ में आया। theoretical, क्या theoretical philosophy and practical philosophy. What is the difference between in this two aspects? What do you think? मैं मेरा ही एक example बताता हूँ। जब हमने ये female sex workers के साथ एडुकेट करने के लिए जा रहे थे, मेरा एक कोलीग ने पूछा, सर क्यों जाना है, लोग क्या सोचेगा हमको देख के, वहां देखेगा तो, और हम ऐसा करने में दुनिया सुधर जाएगा क्या? वैलिड इजंट इट? हम एक सात फीमेल सेक्स वर्कर्स को या 20 प्रिजनर्स को एडुकेट करेंगे, दुनिया सुधरेगा क्या? नहीं, वेरी वैलिड। बट फिर भी मैंने बोला है, दुनिया सुधरे नहीं सुधरे वो आई एम नॉट कंसर्न्ड, तो मदर टेरेसा नहीं हूँ दुनिया को सुधारने के लिए। मैं तो यही सोचता हूँ कि मैं कितना कर सकता हूँ उतना तो करना चाहिए, आई हैव टू डू माई बेस्ट। ठीक है, जो प्रैक्टिकल आपने बता रहे थियरी अलग है, प्रैक्टिकल यदि मैं मेरे कॉलेज को टाइम पर आ रहा हूँ क्या, डन, देन आई एम हैप्पी, आई डेट वन थिंग। ठीक है, क्या मेरे मेरे स्टूडेंट्स को ठीक से पढ़ा रहा हूँ क्या, दूसरा, दुनिया को सोचे नहीं सोचे वो दूसरा बात। ठीक है, जहाँ कंपल्शन है वहां तो हम कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, वही मैंने बोला, इट डिपेंड्स ऑन द वॉलंटरी एक्शंस, जितना आपको पॉसिबल है उतने में आप, यदि आपको, यदि फॉर एग्जांपल बॉर्डर में सोल्जर को मिलिट्री अथॉरिटी बोलेगा कि यू फायर, ही हैज टू फायर, वहां तो ये नहीं बोलेगा कि अरे सर दूसरे आदमी को मराना अच्छा नहीं है, ये नहीं बोल सकते, बिकॉज देर इज नो वॉलंटरी एक्शन, यू आर बाउंड टू डू इट। यदि फॉर एग्जाम्पल आपका क्लास में कोई स्टूडेंट हर दिन लेट आ रहे, आप दो दिन बोलो बाहर खड़े हो जाओ नहीं आना है, यू डोंट फील दैट, हम तो उनको पनिशमेंट दे रहे बट उनको सुधार रहे, है ना?
एंड आई वॉज डूइंग रशियन डिप्लोमा ड्यूरिंग माई PhD डेज. रशिया से टीचर आते थे, वो 6 बजे क्लास मीन्स 6 बजे दरवाजा पास में रखते थे डोर. वो स्टील प्लांट में विशाखपट्टनम में जनरल मैनेजर भी आते थे, क्योंकि उस समय वो स्टील प्लांट रशियन कोलाबोरेशन से बनाया था. तो बोलते हैं 6 बजे वो डोर नॉक करते थे. वो बोलते थे सर आई हैव अर्जेंट मीटिंग. वो बोलते थे इफ यू वॉन्ट टू कम कम बिफोर 6. बस एक ही प्रिंसिपल. यही मैंने जो आपने पूछा है शायद आपका प्रश्न का आंसर यही होगा. हम या को करे नहीं करे फिलॉसफी छोड़िए, जितना हम कर सकते वो तो हमारे अंडर में, दैट इज प्रैक्टिकल. वो हम करेंगे तो डेफिनेटली यू विल ऑब्जर्व एंड अदर्स आल्सो विल ऑब्जर्व. एनी मोर क्वेश्चन? और 5 मिनट टाइम. यस सर. माय नेम इज प्रशांत एंडे सर फ्रॉम डॉक्टर अंबेडकर कॉलेज सर दीक्षाभूमि नागपुर. सर ऑर्फनेज जो स्टूडेंट रहते उनके लिए कुछ है क्या सर आपके, मैंने उनको प्रोवाइड कर सकते क्या सर कोई एजुकेशन? हाँ देखिए जो हमारा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो गवर्नमेंट का रूल्स है उसी हिसाब से SC ST बच्चों के लिए फ्री हैं और प्रिजनर्स के लिए फ्री हैं. ऑर्फन बच्चे के लिए कुछ प्रोविजन नहीं आती थी, बट फिर भी मैंने कहा था जो पर्सनल लेवल पे हम क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ. जब हमने फीमेल सेक्स वर्कर्स के लिए रेड क्रॉस हॉस्पिटल में गया है, वहाँ 7 लड़की तैयार है एडमिशन लेने के लिए, उनके पास पैसा नहीं. मैं खुद सोच लिया है कि उनको पैसा हम दे देंगे, मैं भर दूंगा फैजा फीस, ठीक है. बट मैंने सोचा है एक बार मेरे कोलीग से भी पूछेंगे, कोई इंटरेस्टेड होगा तो दे सकते, ठीक. आपको सुनकर इतना अच्छा लगेगा कि मेरे ऑफिस में अटेंडेंट है वो भी ₹50 दिया है. वेरी गुड सर. मेरा कोलीग से 500 दिया है, जो बाकी मैंने भर के उनको फीस भर दिया. मेरे कहना है यदि कोई ऐसे रियल इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स है, देर आर सो मेनी पीपल, हम इग्नो में काम करके हम तो सोसाइटी में जाते रहते हैं, हमको तो लगता है कि अच्छा काम करने वाले बहुत लोग हैं, सिर्फ हमको टच करना है. जैसे प्रोफेशनल नेटवर्किंग, अदरवाइज तो मुझे मराठी भी नहीं आता है, मैं कुरकेड़ा कोची धानोरा सभी जगह चले जाता हूँ. और खुशी की बात है वहाँ के लेडीज भी यही बोलते सर अच्छी चीज की जरूरत है, आप मराठी बोलने की जरूरत नहीं, आप हिंदी में बोल दीजिए हम समझ लेंगे. जब उनको अच्छा लगता है वो अपने आप में सीख लेगा और अपने आप में लोग मिलेगा आपको हेल्प करने के लिए. तो ओनली थिंग इज तैयार हो जाइए. यदि आपके नॉलेज में कोई ऑर्फन बच्चे हैं, यदि वो फिट होते हैं एडमिशन क्राइटेरिया में, हम मदद कर सकते. ओके थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच. और एनी थर्ड क्वेश्चन? हेलो हेलो बोलिए. सर माय नेम इज दिलीप आनंद पवार. आई एम ऑल्सो फ्रॉम डॉक्टर अम्बेडकर कॉलेज दीक्षाभूमि नागपुर. जस्ट मेरा सवाल ये है कि सर हम एथिक्स और कोड ऑफ कंडक्ट और बाकी सब चीज़ों की बात करते हैं, बट हम हायर एजुकेशन के लेवल के हिसाब से सोच रहे हैं. जहाँ कि आपने फिलीपींस के कुछ कोर्स आपने प्रेजेंट किए थे, मुझे अच्छा लगा कि फिलीपींस के कोर्स देखकर वेयर टीचर्स के लिए बहुत कुछ है उधर, और जहाँ प्राइमरी लेवल पे हम लोगों के पास कुछ नहीं दिखता. मतलब प्राइमरी टीचर्स ऐसे 12th करके DEd करके दे आर ज्वाइनिंग देयर, वो क्या पढ़ाते हैं उनको ही समझ में नहीं आता. जब वो बच्चे हायर एजुकेशन में आते हैं उनको मोल्ड करना, मैं क्योंकि आई एम टीचिंग MSc स्टूडेंट्स, तो मुझे वो फेस होता है कि वो लोगों ने वैसा बिहेवियर नहीं किया. मतलब जब हम लोग कुछ इथिक्स की बात करते हैं तो वो लोग इंटरेस्ट नहीं लेते. दे आर फीलिंग कि नहीं ठीक है यार फालतू बात रहने दो, जगह पर आप अपना पढ़ाने का काम करो, ऐसे वाली चीजें भी होती है सर. सो कहाँ हमारे गवर्नमेंट में ऐसा कुछ प्रोविजन है कि जो प्राइमरी एजुकेशन को थोड़ा और एनहांस करने की कोशिश करें? से मैंने कहा था वो टीचर इटसेल्फ इज नोन एज ए एम्बडीमेंट ऑफ मॉरल्स एंड वैल्यूज, ठीक है.
बट आजकल तो सभी हम कमर्शियल दौर पे बैठा है। जैसे मैंने कहा था, सिर्फ वोकेशनल एज कंप्लीट करने के लिए टीचर्स पढ़ा है, तो उनको वो अलग से पढ़ाने की टाइम नहीं मिलता है, सिलेबस नहीं होते हैं। बट टीचर अपने ही बिहेवियर से बच्चों को एक रोल मॉडल बनना है, तभी वो सीखेगा। अलग से पढ़ाने के लिए हम जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो एक मॉरल क्लास की एक क्लास होते थे वीक में ड्यूरिंग 70s इन स्कूल डेज, बट अभी है या नहीं पता नहीं। एक SUPW सोशली यूजफुल प्रोडक्टिव वर्क भी होता था उस समय, बट अभी है या नहीं पता नहीं मुझे। बट अभी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में तो ये सभी लेके आ रहे वापस। बट जो आपने सही कहा था, एक कंटिन्यूम है, इसलिए मैंने स्कूल एजुकेशन के बारे में भी आपको प्रेस क्लिपिंग्स वगैरह शेयर किया था। तो हर लेवल पे टीचर एक खुद को एक रोल मॉडल समझ के पढ़ाना है, तभी बच्चे सीखेगा। ठीक, यदि बच्चों के सामने आप दूसरे टीचर को गाली देते हैं, वो सभी टीचर के ऊपर उनके विश्वास चले जाएगा, है ना। तो ये भी एक सिंपल टेक्निक है। हम सोचते हैं कि हम तो ओपन है, हम कुछ भी बोल सकते हैं, हमको कोई किसी के डरते ही नहीं। ऐसा नहीं, हम पब्लिक में रहते हैं, क्लासरूम में रहते हैं, एक मॉरल एम्बेडिमेंट ऑफ दी वैल्यूज के साथ ही हम बिहेव करना है। सोचेंगे मैं तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, बट ये बच्चों के माइंड में बहुत इफेक्ट दिखाता है, इसलिए वी शुड बिहेव डिफरेंटली। एंड जब ठीक है, जब आप प्रोफेशनल मीटिंग्स में हैं, देन यू कैन बी फ्रैंक इन एक्सप्रेसिंग योर ओपिनियन। स्टाफ मीटिंग में आप बोल सकते हैं, बट नॉट इन फ्रंट ऑफ द स्टूडेंट्स। ये सभी हम ध्यान रखेंगे तो एवरी टीचर शुड बी ए रोल मॉडल, तभी ये ओवरऑल बच्चों में एक बिहेवियर इम्प्रूव हो जाते हैं। थैंक यू वेरी मच। Anyone else? Okay. Now I request Dr. Sona Kumar ma'am to kindly give a vote of thanks. I deem it a great honor and privilege to formally propose vote of thanks on behalf of UGC HRD Central Nagpur in respect of Dr. P. Sivaswarup sir for enlightening us all with his vast knowledge, experience and real life example. Where I think we all teachers should take up a task. Come on, let's do it. Thank you, sir. Thank you, Preeti, Dharmik ma'am. Thank you, one and all. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you so much. Thank you. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Bye. Thank you, sir. Thank you, madam. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you a lot, sir. Thank you. Thank you, all of you. Now I am ending the meeting. See you tomorrow. Thank you. Thank you, madam. In the morning and 7:30. Thank you. Okay, thank you.